أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من اهلي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما آمین بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج سورہ یاسین پڑھنی ہے جی ہم نے. یاسین دو حروف ہیں, لوگ نام بھی رکھتے ہیں, کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ہے. اس بات کی کوئی دلیل نہیں ہے, کوئی ثبوت نہیں ہے, بس منہ سوٹ کر ایک بات کہہ دی گئی ہے. تو یا اور سین دو لیٹرس ہیں. والقرآن الحکیم, قسم ہے قرآن مجید کی جو حکمت والا ہے. انک لمن المرسلین, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ رسولوں میں سے ہیں. اعلیٰ صراط مستقیم, آپ ہیں صراط مستقیم پر, سیدھے راستے پر. تنزیل العزیز الرحیم, اس قرآن کا نزول اللہ کی طرف سے ہے جو غالب حکمت والا ہے. لِتُنذِرَ قَوْمًا مَا أُنذِرَ آبَاؤُهُمْ فَهُمْ غَافِلُونَ, تاکہ اس قرآن کے ذریعے آپ اس قوم کو آگاہ کر دیجیے جس کے باپ دادا آگاہ نہیں کیے گئے, اس لیے وہ غافل ہو گئے ہیں. جو عرب تھے ان پر حضرت ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام کے بعد کوئی نبی نہیں آیا سوائے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. لَقَدْ بِلَا شَكٍّ شُبَا حَقَّ الْقَوْلُ, درست بات ہے, سچی بات ہے. اللہ اکثر ہمفوں کا یوں بنون, ان کی اکثریت ایمان نہیں لائے گی. اللہ کے لیے بات طے ہو چکی ہے کہ لوگ شبا کی پیروی کریں گے تو انسانوں کی اکثریت ایمان نہیں لائے گی. انا جعلنا فی اعناقہم اغلالا, جب وہ ایسے نہیں کریں گے, ایمان نہیں لائیں گے, ہم ان کے گلے میں توڑ ڈال دیں گے. فہی الی اذقانی, تھوڑیوں تک قومہم مکمہون, وہ سر اٹھائے کھڑے ہوں گے. وجعلنا من بین ایدیہم سدا ومن خلفہم سدا, اس کا ایک معنی یہ بھی بنتا ہے, اللہ کہتے ہیں کہ قرآن کی انکار کی وجہ سے ہم نے کی گردنوں میں دھوپ ڈال دی, تو یہ جو اکڑے کھڑے ہیں نا, یہ اس وجہ سے کھڑے کہ ہم نے سزا مسلط کر دی ہے. وجعلنا من بین ایدیہم سدا ومن خلفہم سدا, ان کے آگے دیوار ہے, ان کے پیچھے دیوار ہے. فاغشیناہم, اس نے انہیں ڈھانپ دیا. وہم لا یبصرون, تو وہ نہیں دیکھ سکتے. وسواؤن علیہم انذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون, آپ انہیں آگاہ کریں گے نہ آگاہ کریں, برابر ہے, یہ ایمان نہیں لائیں گے. انما تنذروا من اتبع الذکر, بے شک آپ خبردار کر سکتے ہیں اس قرآن کے ذریعے اس کو جو اس کی پیروی کرے. وخشی رحمان بالغیب, اور ڈرے رحمان سے بنا دیکھے. وبشروا بمغفرت مجد کریم, ان کے لیے خوشخبری ہے مغفرت کی اور اجر کریم کی. انا نحن نحیی الموتا, اور بے شک ہم مردوں کو زندہ کریں گے. ونکتب ما قدموا وآثارهم, اور ہم لکھے آگے بھیجے ہوئے کام اور پیچھے چھوڑے ہوئے عمل, سب لکھ رہے ہیں. وکل شیء احصیناہ, ہم نے ہر چیز کو گن رکھا ہے. فی امام مبین, ایک ایسی کتاب ہے جو واضح ہے. وضرب لہم مثلا, انہیں قصہ سنائیے. اصحاب القریا, بستی والوں کا, ایک بستی کا قصہ انہیں سنائیے. جا ہے مرسلون, ان کے پاس رسول آئے. بنی اسرائیل کی بستی کا قصہ ہے, کون سی کا ہے یہ تفصیل ہمیں حدیث میں نہیں ملتی. اس ارسل نالے مستعینی, ان کے پاس دو رسول آئے. فقط زبوہما, انہوں نے دونوں پہ انکار کر دیا. فعززنا بثالث, پھر ہم نے ان کی مدد کے تیسرا رسول بھیجا. فقالوا انا الیک مرسلون, رسول نے کہا ہمیں تمہارے رب نے تمہاری طرف رسول بنا کر بھیجا ہے. قالوا, کہنے لگے, ما انت بالله بشر مستورا, تم ہمارے جیسے انسان ہو. ما انزل الرحمن من شيء, رحمان نے کوئی کلام نہیں نکالا. ان انت بالله تکذبون, تم جھوٹے ہو. قالوا ربنا يعلم انا الیک مرسلون, رسولوں نے کہا ہمارا رب جانتا ہے کہ ہم تمہاری طرف رسول ہیں. وما علينا الا البلاغ المبين, ہمارا ذمہ ہے تمہیں پیغام وضاحت کے ساتھ پہنچا دینا. قالوا, لوگ کہنے لگے, ان آفتوا الی ابنا بکم, تم بڑے منحوس لوگ ہو. لئن لم تنتهی, اگر تم لوگ باز نہ آئے اپنی باتوں سے, لنرجمنکم, ہم تمہیں سنسار کر دیں گے. ولیمسنکم, یا پھر تمہیں پہنچے گا منا, ہماری طرف سے عذاب الیم, سخت عذاب, سخت سزا. کہنے کے اگر تم تبلیغ سے باز نہ آئے ہم تمہیں سنسار کر دیں گے یا شدید سزا دیں گے. قالوا طائرکم معکم, کہنے لگے, نبی تمہاری نحوست خود تمہارے پاس ہے, ان کے جو تمہارے اعمال ہیں نا, وہ تمہاری نحوست کا باعث ہے. آئیں ذکر تم, بھلا تم وہ لوگ ہو جنہیں نصیحت کی جا رہی ہے. بھلا تم کو مصرف ہو, تم حد سے بھرنے والے لوگ ہو. بجا آیا میں اکثر مدینہ تھی, شہر کے کنارے سے رجلوں نے کہا تھی, یس آ دوڑتا ہوا. کالا کہنے لگا, یا قوم کی طبیب مرسلین, ہے میری قوم, رسولوں کی پیروی کرو. اتابع من لا یسألکم اجرا وهم مهتدون, کی پیروی کرو, یہ تم سے پیسے نہیں مانگتے ہو گے ہدایت یافتہ بھی. یعنی کہ انہوں نے نبیوں پر ظلم کرنے کا ارادہ کیا جیسے انہوں نے کہا تھا, تو نبیوں کی مدد کے لیے ایک ایمان والے صاحب جو ہے تو دوڑے آئے. بعض روایتوں میں کرام حبیب نجات بیان کیا جاتا ہے, بہرحال ہمارے پاس اس کی کوئی تصدیق کا ذریعہ موجود نہیں ہے. تو یہ صاحب مسلمان تھے, انہوں نے کہا کہ امریکہ رسولوں کی پیروی کرو.
मुझे क्या तकलीफ है, वो सब पैरवी ना करूँ, उसकी इबादत ना करूँ जिसने मुझे पैदा किया, और फिर सबको उसी की तरफ लौटना भी है। क्या मैं बनाऊ मैं दूरी उसके सिवा आलिहत खुदा। कहने लगे अच्छा क्या मैं अल्लाह को छोड़कर दूसरे खुदा तलाश करूँ। पहुंचाना चाहे तो दूसरे बनाए हुए खुदाओं की सिफारिश मेरे काम नहीं आ सकती और ना ही वो मुझे बचा सकते हैं। इन्नी इज़ल्लाह दलाले मुबीन, अगर मैंने अल्लाह के साथ किसी को शरीक ठहराया मैं गुमराह हो गया। इन्नी आमंतु बिरब्बिकुम फस्मऊन, बेशक मैं तो अपने रब पर ईमान ला चुका हूँ, क्या तुम मेरी बात सुनोगे। जन्ना, अच्छा जी उन्होंने मार दिया, उन्हें पीटा इतना के मर गए, उन्हें जन्नत में दाखिल किया गया। अल्लाह कहते हैं उसे कहा गया जन्नत में आ जा, काला या लैला कौम या लगो, उसने कहा अल्लाह के बंदे की काश मेरी कौम जान रही थी। बीमा गफर अली रब्बी वजारानी मिनल मुकरमीन, वो कहने लगे काश मेरी कौम को पता चल जाता कि मेरे रब ने मुझे बख्श दिया, मुझे मुअज्जिज़ कर दिया। वमा अंज़लना अला कौमी मजाक उड़ाने लगते हैं। उन्होंने देखा नहीं कब अहलक न कब नी, इनसे पहले हमने किसकी बस्तियों को तबाह कर दिया। अन्नाउन, और वो जो तबाह हुई बस्तियों के लोग कभी की तरफ लौट कर नहीं आए। वही कुल्लम्मा जमी लरे ना डरो, हाँ कयामत के दिन हम सबको इकट्ठा एक जगह हाजिर करेंगे। जमीन एक निशानी है इंसानों के लिए, जब वो मुर्दा हो जाती है आइए ना हम से फिर जिंदा करते हैं। आखरज ना मिना हबत, उसमें से हम निकालते हैं अल्लाह बमिन या कुलू, जिसमें से वो खाते हैं। वजह अल्लाह की हजर ना की बिन नकी व आना भी, और हमने बनाए जमीन में इंसानों के लिए खजूरों के बागात और घोड़ों के बागात। वफत जर नफी हमिल उयून, और हमने बागों में चश्मे जारी कर दिए। या कुलू इंसान नहीं ताकि वो फल खाएं। इंसानों के अपने अंदर भी जोड़े हैं। वबी मलाइकुन, और वो कोई इल्म नहीं रखते। और रात एक निशानी है, हम खींच कर निकालते हैं उसमें से दिन को, फैजा हो मुस्लिमून, और तब रात छा जाती है, लोग अंधेरे में दाखिल हो जाते हैं। और सूरज जो है वो अपने रास्ते पर चल रहा है जो तय कर दिया गया। जारी का तब्दील अजीज रहीम, ये रास्ता मुकर्रर करता है, तयशुदा है, एक ऐसे रब का जो गालिब है, इल्म वाला है। वही कमरा का तरना हो मनाजिला, और जान भी अपने रास्ते पर चलता मंजिले तय करता है। यहाँ तक कि हिलाल का चांद आ जाता है जो खजूर की सूखी टहनी जैसा लगता है, यानी बहुत बारीक होता है। तशब्बुसियम बाहिला, सूरज को जायज नहीं अंतु ब्रिकल कमर आके चांद के पीछे दौड़े। बदल ले मुसाफिर नहार, रात के लिए मुमकिन है कि दिन से पहले आ जाए। वकुल्लम फी फलकी यसबहून, सब अपने अपने मदारों पर चल रहे हैं। और एक निशानी है इंसानों के इसमें भी, हमने उन्हें कश्तियों पर सवार किया। अगर हम चाहें हम इन्हें डबो दे, कोई इनकी मदद करने ना आएगा। वला हम इनका जोर ना कोई बचाने आएगा। इला रहमत मिन्ना व मता लिलआलमीन, ये तो हमारी तरफ से रहमत है और साजो सामान है दुनिया में बसने का कयामत तक के लिए। वैसा की जब भी उसे कहा जाता है अल्लाह से डरो, वो तुम्हारे आगे पीछे के हालात जानता है ताकि तुम पर रहम किया जाए। वमा ताती मिन आयत रब्बी, जब भी आपके रब की आयतों में से कोई आयत उनके सामने आती है, इल्ला कानू अनहा मुरीदीन, उससे वो फेर लेते हैं।
फैजा की लगा जब उसे मार जाता है आज भी माराजा का बबुल्ला अल्लाह के दिया खर्च करो काल लजीना का फल कहते हैं काफिर की लजीना आमनु ईमान वालों से तुम उन लोगों को खिलाना चाहते हो जिन्हें अल्लाह ने खुद नहीं खिलाया इन तो बिल्ला की दलाल मुबीन दरअसल उन लोग खुली गुटाही में हो यानी वो कहते हैं कि उनको अल्लाह खुद दे सकता था नहीं दिया तो हम क्यों दे कयामत का भाई कि अगर सच्चे हो तो बताओ माई अंदर करने की बलाई और ना ही अपने घर वालों में लौट सकेंगे सूरी तब सूर फूक दिया जाएगा फैजा अपने कब्रों से निकल आएंगे दौड़ते हुए कहेंगे हाय हमारी हलाकत हमें इसने हमें हमारी कब्रों से निकाल देखा आज आप हमारा रहमान हो जवाब मिलेगा ये रहमान का वादा है और सारे रसूल सच्चे थे कयामत एक लम्हे की चिंगाड़ होगी फैजा उठते हुए सब हाजिर हो जाएंगे यानी अल्लाह कहते जब हम निकालेंगे बिना कब्रों से एक पुकार होगी सब आ जाएंगे ये आज वो दिन है कि किसी शख्स पर जोर ना होगा सदा बराबर भला तुम जो नामा कुल तुम तुम्हें वही मिलेगा जो तुम दुनिया में अमल करके आए हो इन्ना जन्नती बेशक जन्नती है पसंदीदा कामों में खुश बैठे होंगे तुम आजमाजो की और उनकी बीवियां सायों में उनके हमरा बैठी होंगी टेप लगाए हुए लंबी हफाकियात हो उनके लिए जन्नत में मेवाजात होंगे वला हुमायतापूर्ण और हर वो चीज होगी जिसके लिए जिसको वो मांगेंगे तलब करेंगे सलाम हो सलामती हम की लेगा जो रब्बे रहीम की आपके रब्बे रहीम का कौल है कयामत के दिन ऐलान किया जाएगा है मुजरिमो आज अलग हो जाओ अलम आहि अरे को क्या मैंने अहद नहीं किया था तुमसे या बनी आदम है बनी आदम अल्लाह ताबुल शैतान के शैतान की बंदगी ना करना इन्नहु लकुम अदुव्वुन मुबीन वो तुम्हारा खुला दुश्मन है वह आनी हुदूद और मेरी बंदगी करना आज सिरात मुस्तकीम में सीधा रास्ता है वलकद रब्बुल्लाहु जबीलत कसीरा बेशक शैतान ने इंसानों की बड़ी जमात को गुमराह कर दिया अफल तकुन काकिरून क्या तुम अकल क्या नहीं करोगे आज ही जहन्नम लती कुंतु तुवादून यही वो जहन्नम है जिसका तुमसे वादा था जिस तरह हल गया हूं और इसमें आज डाले जाओगे तुम लोग दाखिल किए जाओगे तुम लोग काफिर थे आज के दिन मोहर लगा देंगे अल्लाह अफाही उनके मुंह पर बात करेंगे उनके हाथ पता शो अर्जुन और गवाही देंगे उनके पैर बीमा का उनके अमाल की अगर हम चाहे तुम्हारे चेहरे बिगाड़ के रख दे तुम्हारी आंखें मिटा के रख दे तो वो दौड़ेंगे हमारे रास्ते की तरफ तो कहाँ से देखें अल्लाह कहते हैं दुनिया में हमने आंखें दी है ना तुमने कुरान से आंखें बंद कर रखी है अगर मैं चाहूँ तो तुम्हें अंधा कर दूँ फिर अपने रास्ते पर कैसे चलोगे अगर हम चाहे तो जहाँ जहाँ तो बैठे वही तुम्हारी शक्ल मसख कर दे किसी रस्ते पर चलने की ताकत रखोगे ना वापस जा सकोगे यानी कि अगर शक्ल मसख होगी ना आगे ना पीछे और हम जिसे भी उम्र देते हैं लंबी हम उसे उल्टा देते हैं फिर खल तकलीफ के अतबार से इस्तेमाल नहीं करेंगे ए नबी हमने आपको शेर कल नहीं सिखाया वमा ये पहला ना ही आपके लायक है कि आपको शेर सिखाया जाए इन जिक्र कुरान मुबीन ये जो नसीहत है ये कुरान मुबीन है ताकि अल्लाह खबरदार कर दे हर जिंदा को और इसलिए अल्लाह काफिरों पर हक बात साबित कर दे अवलम यरहु क्या उन्होंने देखा नहीं अन्ना खलकना लहुम हमने पैदा किया उन्हें और उसमें से जो बनाया हमारे हाथों ने अन आमन मवैशी है कौम लहा मालिकून के वो मालिक है अल्लाह कहते हैं हमने इंसानों को भी बनाया मवैशियों को भी बनाया वज़ल्लल्लाहु अलैहिम और हमने उसके फरमान कर दिया जानवरों के फमिन हालों को तो कुछ पर सवाल होते हैं वो या कुलू कुछ का वो गोश्त खाते हैं वलम फी हम आपको मशारी बेशक जानवरों में इंसानों के लिए नफे भी है और मशरूम भी है अफला यशकुरून तो क्या वो शुक्र करेंगे वत्तखजु मिन दुनिल्लाहि आलिहत लअल्लहुम युनसरून उन्होंने अल्लाह के सिवा दूसरे इलाह बना लिए हैं कि शायद उनकी मदद करें
ला यस्तकीऊना नस्तहुम, नहीं उनकी मदद की ताकत रखते, वहुम लहुम जुंद मुहदरून, वो तो खुद एक ऐसा गरूर है, तो कयामत के दिन अल्लाह के सामने पेश किया जाएगा। भला या जुंदु जुंद ताकता लोग, उनकी बातें आपको दुखी ना करें, इन्ना नालमु मा युसरूना व मा युलिनून, हम जानते हैं जो वो छुपाते हैं जो वो बताते हैं। अवलम यदा, या उन्होंने देखा नहीं, अल इंसान, इंसान ने, अन्ना खलकनाहु मिन नुत्फतिन, ज्ञान ने इंसान को पैदा किया एक स्पर्म से, फैजा हुआ हसीम मुबीन, और वो झगड़ालू हो गया, जिनके इंसान एक पानी के कतरे से पैदा हुआ, बड़ा हुआ तो झगड़ालू हो गया, अदला वाला ना मसलन वनसिया खलका हो, और मिसाल बयान करते हैं हम इनके लिए एक, और वो अपनी पैदाइश की, वो हमारे लिए मिसालें बयान करता है, अपनी पैदाइश की मिसाल भूल गया, ये अल्लाह कहते हैं मेरे लिए शरीक बनाता है, ये भूल गया कि मैंने उसे किस हाल में पैदा किया, पैदा किया गया है, वो की नलीम, और वो अपनी तकलीफ के इल्म से, अपनी मखलूक की पैदाइश के इल्म से बहुत ही वाकिफ है जिससे तुम्हें पैदा करना है। अल्लज़ी जअला नारन, वही रब है जिसने तुम्हारे लिए हरे भरे दरख्त से आग पैदा कर दी, फैजा आग को तुम तुम आग जलाते हो, उससे नफा लेते हो, क्या भला वो जात जिसने आसमानों जमीन को पैदा किया, वो इस बात पर कुदरत नहीं रखती, अला यखलुका मिस्लहु, क्यों दोबारा पैदा कर दे, भला क्यों नहीं, वो अल खल्लाकुल अलीम, अल्लाह खालिक है, अल्लाह इल्म वाला है, इन्नमा अमरुहु इज़ा अरादा शैयन, उसका मामला है कि जब वो किसी काम का इरादा करता है, अयकुलु लहु कुन फयकून, भगवान से कहता है हो जा, काम हो जाता है, फसुबहानल्लज़ी बियदिही मलकूतु कुल्लि शैयिन वा इलैही तुर्जऊन, पाक है वो रब जिसके हाथ में बादशाहत है हर चीज की, और सब तो उसी की तरफ लौटने वाले हो। देखिए दिल पर असर तब होगा ना जब पता होगा पढ़ गया, सूरह यासीन आज तक मैंने किसी को हिदायत के पढ़ते तो नहीं देखा, हाजत के लिए पढ़ते देखे, तो वजीफा बनाया होगा ना, 41 दफा पढ़ लो, 70 दफा पढ़ लो, और बस तुम जादू की पूंजी है, नहीं ऐसी कोई बात है ही नहीं, तो बहुत अहम सूरह है कुरान की, और तौहीद पर है बेसिकली, मगर तौहीद सबकी फारिग है, बहुत कम लोग हैं जो तौहीद पर कायम करें, हदीस है जी ज़ईफ है मगर हदीस है, सूरह यासीन की फजीलत तो जितनी भी हदीस है सभी ज़ईफ है, लेकिन ज़ईफ हदीस फजीलत में हो तो कबूल की जा सकती है, हरज नहीं, लेकिन किसी भी हदीस में ऐसा कोई वजीफा नहीं है, 41 दफा पढ़ो, 72 दफा पढ़ो, पढ़ो मत पढ़ाओ लोगों को इकट्ठा करके, और सफेद चावलों पर खत्म के लाओ, ये कहीं नहीं, ठीक है ना, ये हमारा खुद साख्ता है, आप उस फजीलत की हदीसें कबूल कर ले तो ठीक है, लेकिन उसमें फिर क्या है, फिर आप यासीन को पढ़े जो आपका मामूल बनाए, रोज पढ़े, वीकली पढ़े, बस सूरा है, सूरा अब जो अगली है सवाफात, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सफा कसम है फरिश्तों की जो सफे बांधे खड़े हैं, फज़ालिलात ज़जरा उनकी जो डपट डपट कर काम करवा रही है, वत्तालियात ज़िक्रा और उनकी जो तिलावत में मशगूल है, इन्ना इलाहकुम लवा तुम्हारा रब रब वाहिद है, रब्बुस समावाति वल अर्दि वमा बैनहुमा व रब्बुल मशारिक, वो रब है आसमान और जमीन और उसके माबैन का, वो मशरिकों का रब है, इतना ज़ीनत समा और दुनिया की ज़ीनत दिन कवाकिब, अपने आसमान ने दुनिया को जीनत बख्शी सितारों के साथ, वाहिद ज़म्मिन कुल्ली शैतानी मारिद, और हमने इन सितारों को जरिया बना दिया आसमान की हिफाजत का, हर सरकश है शैतान से, ला यस्मऊना इलल मलाइल आला, वो तवज्जो लगाते हैं इस बात की तरफ कि सुन सके कि फरिश्ते क्या डिस्कस कर रहे हैं, और वो सुनने नहीं दिए जाते, वयुक्लफूना मिन कुल जानिब, जब वो ऐसी कोशिश करते हैं उन्हें हर तरफ से मार के भगा दिया जाता है, सख्त जिल्लत के साथ, वलहुम अज़ाबुन वासिब, और उन पर आएगा पहम अज़ाब, इल्ला मन खतिफल खतफता फअतबअहु शिहाबुन साक़िब, अगर कोई फरिश्तों की कोई बात सुन लेता है तो उसे शहाबुन साक़िब खींच कर मारा जाता है, फस्तफ्तिहिम अम अशद्दु खल्क़न अम मन खलक़ना,
उन्हें पूछिए उनकी पैदाइश ज्यादा सख्त है या वो चीजें जो हमने इनके अलावा पैदा की। इन्ना खलकनाहु मिन तीनिन लाज़िब, इंसान को हमने चिपकने वाली मिट्टी से पैदा किया। बल अजिबता व यसखरून, और तुम हैरान होते हो और तमस्कर उड़ाते हो। वैज़ा ज़ुक्किरू ला यस्कुरून, जब तुम्हें नसीहत की जाती नसीहत कबूल नहीं करते। वैज़ा रऔ आयतन यस्तस्खिरून, और जब हमारी आयतें देखते हो मजाक उड़ाने लगते हो। वक़ालू, वो कहते हैं, इन हाज़ा इल्ला सिहरुन मुबीन, ये तो एक जादू की बात है। ऐसा मितना के हम मर जाएंगे, वकुन्ना तुराबन, मिट्टी बन जाएंगे, पैजामन, हड्डियां हो जाएंगे, आईना लमा वसूल, फिर हम उठाए जाएंगे। अवा अवाओ नलवलो, अच्छा क्या हमारे पहले बाप दादे भी उठाए जाएंगे? कुल्लाम, कहिए हाँ। वान तुम दाखिनून, तुम जलील होकर रहोगे उस दिन। वइन्नमा हिया ज़जरतुन वाहिदतुन, और महज एक डपट होगी। वइज़ाहुम यन्ज़ुरून, और तुम उठे देख रहे होगे। वक़ालू, कहते हैं, या वैलना हाज़ा यौमुद दीन, और जब उठाए जाएंगे तब पुकारेंगे हमारी हलाकत, ये तो फैसले का दिन है। हाज़ा यौमुल फ़स्ल, ये इंसाफ का दिन है। अल्लज़ी कुन्तुम बिही तुकज़्ज़िबून, वही जिसका तुम इंकार किया करते थे। उश्रुल लज़ीना ज़लमू, घेर लाओ इन सारे जालिमों को, इनकी बीवियों को, या और उन सबको जिन्हें अल्लाह को छोड़कर इबादत करते थे। दिखाओ इन्हें जहन्नुम का रास्ता। वक्फूहु, रोको इन्हें जहन्नुम के किनारे। इन्नहुम मसऊलून, जरा इनसे सवाल तो किए जाए। मालकुम ला तनासिबून, अल्लाह कहते हैं मैं पूछूंगा क्या बात है, आज एक दूसरे की मदद नहीं कर रहे? दुनिया में तो बड़े मददगार थे। वलहुमुल यौमा मुस्तस्लिमून, आज तो बड़े फरमाबरदार बने हुए हो। वअक्बलाबादुहुम अला बादी रसालून, एक दूसरे की तरफ मुतवज्जो होंगे जहन्नमी और सवाल करेंगे। कालो, कहेंगे, इन्नकुम कुंतुम तख्तूनना अनिल यमीन, तुम थे जो हमारे पास आते थे दाएं से बाएं से। कालो, वो कहेंगे, वल्लम तकूनू मुमिनीन, तुम खुद ही ईमान लाने वाले नहीं थे। ये झगड़ा करेंगे ना कि तुम्हारी वजह से मैं ईमान नहीं लाया, तो वो जवाब फेंकेगा तुमने ईमान लाना ही था, मेरे पीछे क्यों पड़े हो। वमा काना लना अलैकुम मिन सुल्तान, हमें तुम पर कोई अख्तियार नहीं था। वल कुंतुम कौमुन तागीन, तुम खुद सरकश लोग थे। फहक्का अलैना कौलू रब्बिना इन्ना लज़ाइकून, सच हो गई उन पर आपके रब की बात, हमारे रब की बात, हम पर हमारे रब का फैसला साबित हो गया, अब तो हम अजाब चखने वाले हैं। हम खुद गुमराह थे जो तुम्हें गुमराही की दावत देने वाले थे। आज के अजाब में हम दोनों बराबर के शरीक हैं। इन्ना कज़ालिक नफ़अलु बिल मुजरिमीन, हम मुजरिमों के साथ ऐसा ही करने वाले हैं। इन्नहुम कानु इज़ा क़ीला लहुम, ये वो लोग हैं कि जब इनसे कहा जाता है ला इलाहा इल्लल्लाहु यस्तकबिरून, अल्लाह के सिवा कोई इलाहा नहीं, तो आगे से तकब्बुर करते हैं। वो यकूलूना, कहते हैं, आइन अलतारिमु आलिहतिना लिशायरी मजबून, एक पागल दीवाने शायर के कहने पर हम अपने खुदाओं को तर्क करते। बल जा अबिल हक्की, नहीं वो नबी तो हक लेकर आए हैं। वसुद्दकल मुरसलीन, और उन्होंने सारे रसूलों की तस्दीक की है। इन्नकुम लज़ाइकुल अज़ाब अलीम, असल बात यह है कि तुम जहन्नम की सजा काटने वाले हो जो बहुत दर्दनाक है। वमा तुज़ऊना इल्ला मा कुंतुम तअमलून, और जहन्नम में जो कुछ तुम्हें मिलने वाला है तुम्हारे अमलों की जजा है। इल्ला इबादल्लाहिल मुखलिसीन, बचे के सिर्फ वो लोग जो अल्लाह के मुखलिस बंदे हो जाएंगे। अल्लाहुम्मा इज्अलना मिनल मुखलिसीन, आमीन। उलाए कलाम रिस्क मालूम, उनके लिए अल्लाह ने रिस्क मालूम रखा है। बवाद के मुखल होंगे, वह मुकरमून, और वो मुअज्जिज बनाकर रखे जाएंगे। ये जन्नत नईम, नेमतों वाले बागात में, अला सुरुर मुतकाबिलीन, एक दूसरे के आमने सामने मस्तदों पर, सोफों पर बैठेंगे। युताफ अलैहिम बिकासिमिन मईन, और उन पर फिराए जाएंगे चश्मों से लाए हुए मशरूबात के ग्लास सागर। शारिबीन, चमकते हुए मशरूबात होंगे और पीने वालों के लिए लजीज होंगे। लाफी गौर, उसे पीकर सर दर्द नहीं होगा। वाला यूसफून, और ना ही उनसे उनकी अकलों में खलल आएगा, यानी कि ये जो ड्रिंक्स हैं ये नॉन अल्कोहलिक होंगे, नशावर नहीं होंगे।